بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة واصيلا صدق الله العظيم. قابل احترام بھائیو دوستو اور بزرگو, غفلت یہ محرومی کا سب سے پہلا دروازہ ہے. آدمی جو محروم ہوتا ہے اس میں جو پہلی کھڑکی یا پہلا دروازہ یا پہلی سیڑھی جو ہوتی ہے وہ غفلت کی. غفلت آئی سمجھ لگو اس کی محرومی اور بدبختی شروع ہوگی. غافل آدمی کو کبھی بھی اللہ ہدایت نہیں دیتا. اسی لیے قرآن میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا وَلَا تَكُم مِّنَ الْغَافِلِينَ, پیارے نبی جی آپ غافلین میں سے مت ہونا. حالانکہ نبی تو کبھی غفلت کر ہی نہیں سکتا, تو چوکنا رہتا ہے ہر وقت احکام الہی پر. لیکن باقاعدہ کہا گیا کہ وَلَا تَكُم مِّنَ الْغَافِلِينَ, پیارے نبی جی آپ غفلت والوں میں نہ ہوئیے. علماء نے لکھا ہے کہ غافل جو ہے یہ ہمیشہ محروم ہی رہتا ہے. آدمی خانقاہ میں گیا اور غفلت ہے, آدمی چلے میں گیا اور غفلت ہے, تال لگا رہا ہے اور غفلت ہے, حرم شریف میں گیا اور غفلت ہے, عمرے کے لیے گیا اور غافل ہے, حج کر رہا ہے غافل ہے. وہ اس نے جو ہے دل کی کھڑکی بند کر رکھی, خیر آئے گی نہیں. فرعون جو تھا وہ غافل تھا دین کے معاملے میں, مال بہت تھا اس کے پاس, مال و منال, باندیاں, زمینیں, فروٹ بہت تھے اس کے پاس, حکومت تھی. لیکن قرآن نے کہا کہ انہ طغا, وہ حد سے نکل گیا. غافل بنتا ہے آدمی اور پھر غفلت میں آگے بڑھتے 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 شرک تک پہنچ جاتا ہے. کہ غافل بنتے بنتے آدمی شرک تک, اس کا پہلا دروازہ محرومی کا غفلت اور آخری پوائنٹ اس کی شرک. شرک کی حالت میں دنیا سے جاتا ہے. کاروبار کے معاملے میں کوئی غافل نہیں ہوتا, کسی سے پانچ روپے بھی لینے ہو تو آدمی لکھتا ہے. ایک دین کا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ جس میں آدمی غافل ہوتا ہے. کیا کہا گیا میں جو ہمارے سبق چلتے ہیں تو ہمارے خاص لوگ ہوتے ہیں, میں ان کو پوچھتا ہوں کہ آج کیا سبق سنا, ہاں ہاں سنا, تو کیا کہا تھا میں نے, او بھول گیا. یہ غفلت. آپ نے صبح تہجد میں دو بجے سبق جاتا ہے الحمدللہ, آج کیا سبق, اور درس قرآن جو ہے ڈھائی تین بجے نکلتا ہے یہاں سے, سارے دنیا میں پھیلتا ہے الحمدللہ. تو اس ٹائم کے اعتبار سے میرے خاص ساتھیوں کو, بچیوں کو, کسی کو پوچھتا ہوں کبھی آج نے آپ کا سبق سنا, ہر ایک کو تو پوچھ نہیں سکتے, سر گھر گھر میں پہنچتا ہے تو اس کو پوچھیں, لیکن کوئی خاص دوست ہے اس کو پوچھتا ہوں کہ آج کا سبق سنا, پتا پوائنٹ میں نے بتائی تھی, ہاں سنا سنا, کیا قصہ بہن کیا تھا میں نے, اوہ یہ غفلت. تو غافل جو ہے یہ بڑے بڑے آج دنیا میں جتنے بڑے بڑے لوگ چل رہے سب غافل ہیں, دھوکے میں. حکومت چلانے والے ہو, گورے چودھری ہو, کالے چودھری ہو, مقامی چودھری ہو, یہ غافل. کہ اللہ تعالیٰ
मामूली से पकड़ कर ले तो उनकी सारी चौधराहट खत्म हो जाए। और जो गाफिल नहीं होगा तो अल्लाह उसको देगा। गाफिल होगा अगर आदमी तो उसके पास बड़ी बड़ी निशानियां खैर की पहुंचेगी, फिर भी उसे समझ में नहीं आएगा। क्यों? दिल की खिड़की बंद है, समझेगा नहीं। अबू जहल, अबू लहब, सब पहचान कर रही अल्लाह के नबी। अहले किताब जो थे, यहूद नसारा, सब पहचानते थे। कुरान में अल्लाह ने कहा, प्यारे नबी जी, यहूद नसारा आपको ऐसा पहचानते हैं जैसे वो अपने बेटों को पहचानते हैं। बेटे में कोई गफलत करता है? भाई मेरा बेटा है, भाई मेरी बेटी है। अल्लदीना आतैनाहुमुल किताब यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाहु। हमने जिनको किताब दी है वो अपने बाप आपको ऐसा पहचानते हैं जैसे कि अपना औलाद को पहचानते हैं। कि मेरे इतने बेटे हैं, इतने बेटियां हैं, कितना आदमी को ज्ञान होता है, पहचानते हैं आपको। लेकिन अंदर की गफलत। उलमा ने लिखा है कि जो मछली जाकिर होती है वो शिकारी के जाल में नहीं आती, यही उतर के निकल जाती। और जो गाफिल मछली होती है वो शिकारी के जाल में आती है। गाफिल जो होता है वो शैतान के जाल में फंसता रहता है, जाकिर नहीं फंसता। जाकिर जो है वो निकल जाएगा यहाँ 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 से। मामूली अगर गफलत आ भी गई, अल्लाह का जिक्र करके वो गफलत की जाल से निकल जाएगा। तो जो मछली जाकिर होती है वो शिकारी के जाल में नहीं आती, और जो गाफिल होती है वो शिकारी के जाल में आती है। इसीलिए उलमा ने लिखा है, ज्यादा मछलियां मत खाओ। ज्यादा मछलियां खाओगे तो वही गफलत तुम में आएगी जो उनमें थी। मछली बाजार में जाकर देखो कितनी गफलत होती है। आप मछली बाजार में चले जाओ, वो गफलत का माहौल, और उसे कोई बात समझ में नहीं आएगी। कैसर रूम था, ये एक किस्म का भला आदमी था। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दहिया कल्बी रजी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा उसके पास। दहिया कल्बी वो सहाबी है कि जिनकी शक्ल में हजरत जिब्रील आते थे। हजरत जिब्रील जब वही लेकर आते थे तो फिर इंसान की शक्ल तो होनी चाहिए ना, तो दहिया कल्बी की शक्ल में आते थे हजरत जिब्रील। तो दहिया कल्बी जब मस्जिद नबी में आते तो कुछ लोग कहते जिब्रील आए, जिब्रील जिब्रील। कुछ लोग कहते कि नहीं नहीं ये दहिया कल्बी है, कहीं से गुजरते तो लोगों को यानी ये मुतशाबे लग जाता है कि पता दहिया कल्बी थे या जिब्रील थे। ये उनकी शक्ल में आते थे, दहिया कल्बी की शक्ल में जिब्रील है। परिवार में कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको कहा कि भाई तुम जाओ कैसर रुजुम के पास और ये मेरा दावतनामा पेश करो। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खतूत लिखे, पहले जुबानी दावत दी, फिर जो समझाया, फिर कई लोग ऐसे थे कि जिन तक आप पहुंच नहीं सकते थे तो आपने खतूत लिखे, और खतूत के अंदर मैसेज की बातें लिखी। तो दहिया कल्बी को कहा कि भाई तुम जाओ और जाकर कैसर रूम को ये मेरा खत पहुंचाओ। तो दहिया कल्बी बाद रिवायत में कि अकेले गए, और बस किताबों में कि हुजूर ने मुख्तसर जमात बना ली और उसके अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको दावत दी। यूं कहा, तू अगर मुसलमान हो जाएगा तो ऐसी कितनी बड़ी जन्नत अल्लाह तुझे देगा। वसारिउ इला मग़फिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्धुहा समावात वला और अर्धुहा कार्दिस समाई वला। आसमान और जमीन कि बराबर जो है वो जन्नत होगी, अल्लाह तुझे वो देगा। ये शाम में रहता था कैसर रूम। दहिया कल्बी बड़े मुजाहदे के बाद वहां पहुंचे। जब वहां पहुंचे तो कहा भी बादशाह से मिलना है। भाई बादशाह तो है नहीं, अरे मैं इतना लंबा सफर करके आया थक थका कर, मदीना कहाँ और शाम कहाँ। क्योंकि मेरे उस पटरी पर सफर हुए हैं, मुझे मालूम है रेगिस्तान पहाड़
इस दौर के अंदर भी वो अरब लोग जो हमें ले जाते हैं प्रोग्रामों में, अरब लोग कहते हैं कि शेख पेशाब वगैरह इस्तिंजा वगैरह करना होता है, घी फारिग हो जाओ, अब जो है 4 घंटे तक कोई भी आएगा नहीं, सहारा ही सहारा है, न बंदा न परिंदा, कोई आदमी भी दिखाई नहीं देगा, कुछ भी नहीं, सहारा ही सहारा है। तो वो दौर तो और तंगियों का था, इतना लंबा सफर कर। अच्छा भाई तुम्हारे ये बादशाह है कहाँ? बोले कि असल में 10 दिन पहले 15 दिन पहले फारिस उसने फतेह किया है। जब फारिस उसने फतेह किया और फतेह करके आया तो उसने जो है ये कहा कि भी मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूं, तो अल्लाह के शुक्र अदा करने के लिए वो यहाँ शाम से बैतुल मुकद्दस पैदल गया है, पैदल कभी अल्लाह का शुक्र अदा करूं। वो उस वक्त में बैतुल मुकद्दस था, काबा जो है ये तो मुशरिकीन के कब्जे में था। अच्छा दहिया कलवी ने कहा मैं खड़ा रहा सोचता रहा यार मैं क्या करूं, खते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और इतना दूर से आया हूं, खैर बैतुल मुकद्दस इतना दूर तो नहीं है लेकिन है तो दूर, पैदल चलने वाले के लिए तो दूर है पैदल जाना। चुनाचे दाहिया कलवी कहते हैं कि मैंने हिम्मत की और हिम्मत करके मैं पहुंच गया वहां। मैं इस पर सुनाता हूं कि गाफिल महरूम रहता है, चाहे जितनी बड़ी दलीलें आ जाए उसके पास, सबसे बड़ी दलील यह है उलमा ने लिखा है हशर के मैदान में अल्लाह ताला हर एक से पूछेगा कि भाई तूने मेरी बात क्यों नहीं मानी, मेरी बात तूने क्यों नहीं मानी, अल्लाह का मुझे पता ही नहीं था। अरे पता नहीं था कि मेहंदी वाली मस्जिद में बयान सुनता था तू, झग मारते थे, अजान नहीं सुनता था, ये व्हाट्सएप से सबक नहीं चलते थे, इश्तिमात में नहीं जाते थे तू, हरम में नहीं जाते थे, कुछ कहेंगे अल्लाह का हम तो कुछ नहीं जानते, कुछ भी नहीं, न मेहंदी मस्जिद देखी न इश्तिमात देखे, आखिर में अल्लाह कहेंगे कि ये आसमान नहीं देखा था तूने, रोजाना सूरज निकलता है तुलू होता है गुरूब होता है, ये निजाम हवाएं नहीं चलती थी, समंदर नहीं देखे थे तूने, तू खाना खाता था तो तुझे पता नहीं कहां से आता है खाना, डालो जहन्नम में, ये दलाइल है। अल्लाह के रसूल की बात कोई बताए वो हुज्जत है, ये हमारे सबक ये हमारे बयानात या किताबें सिर्फ मेरे नहीं, बहुत लंबा मेहनत करते हैं अपने अपने ढंग से समझाते हैं, हर एक आदमी का समझाने का ढंग अलग होता है, ये हुज्जत है, जमात में निकलने ही भी हुज्जत है, खानकाह में जाने ही भी हुज्जत है, कि बदले नहीं गफलत नहीं रहे। तो दहिया कलबी वहां पहुंचे बैतुल मुकद्दस, ये कहते थे कि बैतुल मुकद्दस जाने की मेरी ख्वाहिश भी थी, बैतुल मुकद्दस देखूं, जैसे आदमी को ख्वाहिश होती है अगर मक्का जाऊं मदीना जाऊं, तो इनके ख्वाहिश भी बैतुल मुकद्दस पहुंची हिम्मत करके। रास्ते में अबू सुफियान मिले, अबू सुफियान तो भी रजी अल्लाह तआला बने नहीं थे अभी, तो मुशरिकीन के आलमबरदार थे, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुसर उम्मे हबीबा के वाली, हज़रत मुआविया के वाली, यज़ीद के दादा, ये अबू सुफियान, ये भी वहां तजारत के लिए गए थे, शाम लोग जाते थे तजारत के लिए, और ये पटरी इनके लिए अच्छी थी, इनकी तजारत की जगह दो थी, एक यमन था एक शाम था, तो एक वक्त में ये शाम का सफर करते एक वक्त में यमन का सफर करते, रहलत शिताई वसई कुरान में रहलत शिताई वसई। अबू सुफियान ने कहा अरे दहिया तू यहाँ कैसे आया? बोले बादशाह से मिल जाए। अरे बादशाह से मिल जाए, कितना बड़ा आदमी बन गया बादशाह से मिल जाए, कैसे पहुंचेगा? फिर अल्लाह ने यहां तक पहुंचाया, अल्लाह वहां भी पहुंचाएगा। तो चूंकि ये शितरिया की नमाज पढ़ने गया था वहां कैसर रूप, और पैदल गया था, ये भी पैदल चले थे, साथ साथ पहुंचे, वो भी पहुंचा ये भी पहुंचा, लेकिन चूंकि वो शाही मिजाज था इनका, भाई आया हूँ इतना बड़ा मुल्क मैंने फतेह किया है तो अल्लाह का शुक्रिया अदा करूँ, अल्लाह का शुक्रिया अदा करूँ,
खैर ये ठहरे दाहिया कलवी किसी न किसी जगह और जाकर जो है फिर बादशाह से मुलाकात की। बादशाह ने कहा कि क्यों आए हो? दाहिया कलवी ने खत निकाल के दिया, ये खत। बादशाह ने खत पढ़ा, गफलत का माहौल था लेकिन खत पढ़ा, दिल में लगी बात कि वही नबी है जिसका हम इंतजार करते थे, कि वही नबी। बादशाह ने कहा भाई तेरा खत मैंने पढ़ लिया है, अब मैं कुछ कर सकता नहीं हूं, इसलिए कि मेरे हवारीन है, हवारीन समझे ना, तो उसके बिगड़े हुए मौलवी थे। मौलवी दो किस्म के होते हैं, याद रखना, एक मौलवी अच्छा होता है और एक मौलवी बिगड़ा हुआ होता है। आजकल मार्केट में बिगड़े हुए मौलवी बहुत मिलेंगे आपको, इमिटेशन, ये उम्मत को खराब करते हैं। उम्मत को जो खराब करते हैं ये बिगड़े हुए उलमा के, जिनको हम मौलाना सैफ खादा और रमतुल्लाह कहते थे कि पेटू मौलवी होते हैं, वो पैसों वाले मौलवी होते हैं। आज उम्मत को जो बिगाड़ रहे हैं ना, आराम कुछ पता नहीं, इसलिए तकवे वालों को ढूंढो। तो इसके जो मौलवी थे ये किताबों के माहिर थे, ये लोग यानी यहूद नसारा और ईसाई, ये लोग जो टॉप लेवल के थे, अपनी किताबों को जानते थे, पढ़े लिखे थे ये लोग, लेकिन कुरान समझ में नहीं आता था इनको, दूसरा समझ में नहीं आते थे। और वजह क्या, हसद मिन इंडियन गुजेल, सारे नबी आए हमारे खानदानों में और ये बनू इस्माइल में कहां चला गया, मक्का में मुशरिकीन में पैदा हुआ है, हम आखिरी नबी भी हमारे खानदान में आना चाहिए, वो तो अल्लाह का फजल है, अल्लाह जहां जिससे काम ले। पर बैतुल मुकद्दस तो हमारी बहुत पुरानी जगह है, ये काबा कहां से आ गया, ये जहन के अंदर ये बात बिठाई हुई। तो बादशाह ने कहा कि ठीक है अभी मैं सबको बुलाऊंगा, लेकिन धमाल बहुत होगी, तू भी जरा संभाल के रहना। दाहिया कलवी से कहा, मीटिंग बुलाई, वो पेटू मौलवी थे सारे के सारे, टोपी पहनकर दाढ़ियां अमामे जो उनका एक खास हुलिया होता है, सब जमा हुए। जब जमा होकर बादशाह ने कहा कि सुनाओ भी, पढ़ के सुनाया। अब पूरे महल में धमाल, नहीं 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 हम नहीं मानेंगे, हम नहीं करेंगे। जो दाहिया कलवी कहते हैं कि इतनी धमाल हुई, मैं तो वहां से, खत तो उसके पास था बादशाह के पास, मैं तो वहां से छिटक गया, भाई जाओ मदीना चलो वरना मुझे कत्ल करेंगे ये लोग। कौन है, कौन लाया है ये खत, बताओ बताओ, सारी धमाल हो गई। तो दाहिया कलवी कहते हैं मैं तो कहीं ना कहीं से किसी का सहारा ढूंढ कर निकल गया। तो बादशाह समझदार था, उसने कहा कि अबू सुफियान आए हुए, अबू सुफियान के भी ताल्लुकात थे, भाई उनसे पूछो कि मक्का के हैं और ये भी मक्का के हैं, परेश हैं सारे के सारे। अबू सुफियान को बुलाया, अबू सुफियान सच सच बात बताना, तुम्हारे यहाँ कोई नबी आया है? फरमाया हाँ आया है। सच बोलता है झूठ बोलता है? नहीं सच बोलता है। खैरखाई करता है लोगों की? हाँ खैरखाई भी करता है। तो तुम लोग क्यों नहीं मानते उसको? हसद, ये हमारे खानदान में क्यों नहीं आया, उसके खानदान में क्यों आया, और इतना पुराना हमारा धर्म कैसे छोड़े हम? कुरान में अल्लाह कहते हैं वल्लाहु ग़ालिबुन अला अम्रिहि वलकिन अक्सरन नास ला यालमून, अल्लाह अपना मामला चलाएगा, लोगों को पता नहीं। बादशाह ने उनके मौलवियों से कहा कि भाई अबू सुफियान आया है, ये भी तारीफ करता है। नहीं अबू सुफियान को नहीं जाते, बायकॉट, उसका ही बायकॉट, हमारे आना मत। अबू सुफियान का भी बायकॉट हो गया, क्यों? कि हुजूर की मुआफ़क़त की, मुसलमान तो नहीं हुए थे। अच्छा बादशाह ने कहा चलो चलो कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं, लेकिन बादशाह ने उस खत का एहतराम बहुत किया, इतर लगाया उसके खानदान में, उसने लिख कर मारा बादशाह कि जब तक ये खत इज्जत के साथ तुम्हारे पास रहेगा, हुकूमत तुम्हारे हाथ में रहेगी, और जिस दिन ये खत तुमने फाड़ा या खत के लिए एहतराम की, उसी दिन तुम्हारी हुकूमत खत्म हो जाएगी।
चना जो सोने की डिबिया थी उसके अंदर बादशाह का वसीयतनामा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खत के बरकती है। इसीलिए कहते हैं कि बड़ू की दी हुई चीज अल्लाह वालों की दी हुई चीज आदमी महफूज रखे। कपड़ा दिया, रुमाल दिया, इतर दिया, 100 रुपया दिया, महफूज रखे। अल्लाह वाले की जेब से निकला है, बरकत की दलील लेते हैं ये पहलवान। तो बादशाह ने कहा जब तक वो खत रहा बादशाह की हुकूमत नहीं चली, उसका औलाद में नसल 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 चली। अब बादशाह ने सोचा कि भाई कुछ ना कुछ करना चाहिए यार, क्या करूं क्या करूं। तो एक ताशिक तैयार किया, आसिक इलची। यूं कहा देखो मुझे इत्तला मिली है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या तबूक आए हैं। दहिया कल्लू तो पहुंच गए, तबूक आए हैं, मेरा खत लेकर तू जा। खत आया था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो जवाब तो देना पड़ेगा ना, जब हुजूर ने खत लिखा तो जवाब तो देना पड़ेगा। तो कासिद तैयार किया और कासिद को तैयार करके कहा कि तबूक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं, पूरा काफिला है, शाम से तबूक करीब, शाम से मदीना दूर है, तो तेरा आधा सफर नहीं पौना सफर तेरा बच जाएगा, मदीना जाएगा तो बहुत लंबा पड़ेगा, ये तबूक तो करीब है, शाम से जॉर्डन आ जाओ, जॉर्डन से तबूक चले जाओ। और हुजूर वहां आए, उन्होंने खत दिया और तेलची को समझाया, देख मैं तुझे तन्हाई में समझाता हूं, ध्यान से सुनना, अभी कोई मौलवी नहीं है, कोई पीटू मौलवी नहीं है, कोई ये धांधले बिगड़े हुए सारे कौन है ना, कोई नहीं है, महल में मैं हूं और तू है, और एक बात समझाता हूं, वो ध्यान रखना तू और मुझे आकर जवाब देना। हाँ अगर समझाइए। बोले कि जब तू वहां जाएगा तो 3 पॉइंटें जहन में रखना, बादशाह कह रहा है 3 पॉइंटें। नंबर एक, तो जब तू जाएगा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे जो खत लिखा है उसका तस्करा करते हैं कि नहीं करते। तू मत करना तस्करा, वो खुद तस्करा करते हैं कि नहीं करते, वो ध्यान में रखना। समझा? अगर समझ गया, क्या समझा? क्योंकि मैं जाकर खत दूंगा तो हुजूर आपने जो खत लिखा है आपकी तरफ उसका कोई तस्करा बातों बातों में करते हैं कि नहीं करते, ये मैं थोड़ा सा जहन में रखूंगा। नंबर दो, कि बातों बातों में रात का तस्करा आता है कि नहीं आता, रात बातों बातों में रात का जुमला आता है नहीं आता, जब बात करोगे तो रात की कोई मैटर मजलिस में आती है नहीं आती, ये जहन में रखना। और नंबर तीन, मोहर नबूवत है, ये चुपके से तू देख लेना, बस ये तीन काम अगर कर लिए तूने तो फिर अपना मसला हमारा हल होगा। इस तक हमारी किताबों में लिखा हुआ है, तो बड़े बड़े मौलवियों ने कहा कि अपने ये लखनऊ से बदू खत का तस्करा करेंगे, रात का तस्करा करेंगे और मोहर नबूवत होगी, बस ये तीन बातें जहन में रखना और कोई बात तुझे जहन में रखनी नहीं है। लिखवा दिया उसको, वो शर था इसी जो था, वो गया तबूक। साहबा से पूछा कि भाई मैं तुम्हारे साथी से मिलने आया हूं, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, भाई कहां से आए हो? कैसर रूम ने भेजा है। अच्छा अच्छा, सफीर है तो सफीर का तो इकराम होता है ना। अच्छा, आप बोला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक में किसी चश्मे पर बैठे हुए थे, पानी का चश्मा, तबूक में पानी के चश्मे भी हैं, पानी के चश्मे की जगह शाम करीब है ना वहां से जॉर्डन वगैरह, तो वहां से वो चश्मे शुरू हो जाते हैं पानी के, अब नहरें वगैरह शुरू हो जाती है वहां से। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, इतने में वो कासिद पहुंचा, तनुखी नाम था, तनुखी। आपने फरमाया जी कहां से आए हो? इनका तनुख से, और कैसर रूम ने भेजा है। क्यों भेजा है? ये खत दिया है आपको। तो हुजूर ने वो खत लिया, खोला नहीं, और आपने अपनी गोद में रख लिया, और हुजूर ने कहा कि हाँ मैंने भी एक खत लिखा था कैसर रूम को, जिसने मेरे खत का एहतराम किया अल्लाह ने उस वक्त उसकी हुकूमत बाकी रखी, और जिसने मेरे खत का इकराम नहीं किया एहतराम नहीं किया अल्लाह ने उसे उजाड़ दिया। तो वो तनुख कहता था लो भाई एक बात तो हो गई कि हुजूर ने खत का तस्करा किया,
अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो पढ़े लिखे नहीं, उम्मीद थे ना, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खत लिया और बाईं तरफ एक सहाबी बैठे थे, तो लोगों ने कहा कि ये कौन है, फरमाया ये माविया है, हजरत माविया थे बाईं तरफ बैठे हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, फरमाया माविया लो ये खत पढ़ो क्या लिखा है जी। माविया ने खत पढ़ा, उसमें लिखा था कि आपने मुझे दावत दी है ऐसी जन्नत की तरफ, अर्ध समावात वाल अर्थ, जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन है, ऐसी जन्नत की तरफ आपने मुझे दावत दी है। बस मेरा सवाल यह है कि जब जन्नत इतनी बड़ी है तो फिर जहन्नम कहां गई? ये उससे सवाल लिखा था खत में, आपने मुझे दावत दी है कि ऐसी जन्नत अल्लाह देगा कि उसकी चौड़ाई आसमानों और जमीनों को बराबर है, जब इतनी बड़ी जन्नत है तो फिर जहन्नम कहां है? हुजूर ने कहा वाह वाह, समझदार आदमी है, कैसे सवाल करता है। अरे भी जब दिन आता है तो रात कहां चली जाती है? यह आपने जवाब दिया, वो तन्नो से कहने लगा रहे वाह भाई दूसरा क्यों हो गया, रात का तस्करा आ गया, ये आपने भरे मच्छे ने कहा वाह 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 वाह, समझदार आदमी है कैसा सवाल करता है। भाई जब दिन जो है चला जा, दिन आता है तो रात कहां चली जाती है, कहीं ना कहीं तो होगी ना। तो तनों के हंस रहा था, साहबा कह रहे थे क्यों हंस रहा है, बोले मैं जानता हूं बादशाह जानता और कोई नहीं जानता, हमको मत पूछो होता। उसने अपना लिख लिया ओके, आ समझ गया ये पॉइंट भी है जो उसने रात का तस्करण किया। जब वो जाने लगा तो उसे सलाह से फरमाया कि भाई तुम कासिद हो और कासिद का मुझे इकराम करना चाहिए, लेकिन हम सफर में हैं, हमारे पास कोई इतना हदिया वगैरह देने की कोई चीज़ नहीं है, तो वरना मैं आपको देता, हदिया देता, आपको खुश करता, खुशी के साथ भेजता, हदिया हदाय देता, लेकिन मैं बहुत मदीना से बहुत दूर हूँ और हमारा तोशा भी ख़त्म हो रहा है, करीबुल ख़त्म है। जब आपने ये कहा तो आज उस्मान खड़े हो गए, हजरत मैं देता हूँ, हजरत मैं देता हूँ, मैं देता हूँ, मैं देता हूँ। ताज़ा दुश्मन जो है एक कपड़ा लेकर आए और वो भी शाम का ही था, शाम और उर्दुन के इलाके में एक गांव है उसका नाम है सफूरिया, वहां का कपड़ा बहुत मशहूर है उस जमाने में भी और आज भी। ये सफारी है ना कपड़ा, कुछ ये वहीं से लिया है इन्होंने, शुरू से शाहों का कपड़ा वहां बनता है सफूरिया। हमारे यहाँ सफूरा लड़कियों का नाम रखते हैं, असल में वो गाँव का नाम है। वहां का कपड़ा था बहुत खूबसूरत, ये तनु से जानता था, अरे यार ये तो बहुत कीमती चीज है। हज उस्मान वो कपड़ा लाए और कपड़ा ला कर जो उसके गोद में डाल दिया, ये हमारे हुजूर की तरफ से हदिया है, हुजूर को खुश हो गए। और उसने कहा हजरत मैं जाता हूँ, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने लगा तो हुजूर ने फरमाया भाई आ जा भाई, ओ तनु से भाई यहाँ, ओ तनु से भाई यहाँ यहाँ आए, और हुजूर ने अपना कुर्ता ऊपर किया, ये कहा दो निशानियां तो तूने देख ली, ये मोहर नबूवत भी देख ले। हुजूर ने खुद ऊपर किया ये मोहर नबूवत भी देख ले, तो तनुश्री जो है वो रोने लगा, उन्हें कहो हो हो हो, हुजूर ने खुद बुलाया। रात का तस्करा तो हुजूर ने किया, खत का तस्करा भी हुजूर ने किया और हदिया भी दिया उसको असद उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने, बाद दूसरे साहब भी थे उन्होंने भी कुछ न कुछ दिया, जिसके बाद जो था वो दिया। इसलिए आपका सफर तबुक से वापसी की तरतीब चल रही थी आपकी, कि तबुक में ठहरे, जो हालात आए तबुक के किस्से तो आप लोग हमसे ज्यादा जानते हो, कितने दिन ठहरे, कितने दिन जाने के हुए, कितने दिन आने के हुए, और रास्ते में क्या वही नाजिल हुई, मुआविया इतने मुआविया लैसी का किस्सा भी, अंसारी उनका किस्सा भी तबुक में हुआ, गज़वे तबुक के किस्से आप देखोगे तो सब मिलेंगे आपको किताबों में। वो वापस गया, देख कितने खैर गिलान की चीज़ें मिली हैं इसको कैसे रूम को, जो सवाल क्या और सवाल भी मिल गया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उसने जो है तनुख को जो समझाया उसने भी कहा, लेकिन हिदायत अल्लाह किसको देता है जो गफलत की खिड़की से निकले। गाफिल आदमी कभी भी हिदायत नहीं मिलती। बस ये तफसील अब कैसे रूम का क्या हुआ, आइंदा जुमा को है शायद है, देखो अगर हुए और याद रहा, वादा नहीं करता भाई, लेकिन मैं एक मजमून लेकर चलता हूँ तो मैं खुद भूल जाता हूँ मैंने क्या कहा, समझ गए। इसलिए आइंदा जुमा को रहे तो कैसर रूम ने आगे क्या किया
वो सुनाएंगे इंशाल्लाह। अल्लाह जो कहलवाएगा वो कहेंगे।